The nature of positive rays depends on option A, the nature of electrode, option B, the nature of discharge tube, option C, the nature of residual gas, option D, all of these. जैसा कि हम जानते हैं कि कैथोड रेज जैसे ही किसी भी गैस से पास होती हैं तो उसकी आयोनाइजेशन हो जाती है और आयोनाइजेशन के नतीजे में पॉजिटिव आयंस बनते हैं जो कि पॉजिटिव रेज का किरदार अदा करते हैं। लिहाजा नेचर ऑफ पॉजिटिव रेज डिपेंड करेगी उस गैस पे जो आप गैस डिस्चार्ज ट्यूब में यूज़ कर रहे होंगे। सो द ऑप्शन सी इज़ करेक्ट।